तो हे व्हाट्स अप एवरीबॉडी, हाउ आर यू ऑल। दिस इज़ दानियाल फ्रॉम टेक ड्यून्स। और आज की इस वीडियो में जिस सेल फ़ोन की हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं वो है Infinix Note 8i। वेल अगर इस सेल फ़ोन की बात की जाए तो ये पाकिस्तानी मार्केट में हमारे पास तकरीबन 27 से 28 नवंबर की डेट में लॉन्च हो चुका था। और साथ ही साथ अगर इस सेल फ़ोन के वेरिएंट की बात की जाए तो पाकिस्तानी मार्केट में 6 GB रैम और 128 GB की इंटरनल स्टोरेज के साथ ये हमें वेरिएंट देखने को मिल जाता है। अगर इसकी प्राइस की बात की जाए तो पाकिस्तानी मार्केट में 27,000 की प्राइस कैटेगरी में हमें ये सेल फ़ोन देखने को मिल जाएगा। वेल अगर यहाँ पर देखा जाए तो Note 8 Infinix का यहाँ पर हमें देखने को मिल जाता है, जिसका यहाँ पर स्ट्रक्चर भी देखने को मिलता है। यहाँ पर Note 8i की ब्रांडिंग देखने को मिलती है। अगर यहाँ पर देखा जाए तो एक्सीलेंट गेमिंग परफॉर्मेंस है, यानी इसमें जो चिपसेट यूज़ किया गया है वो है MediaTek Helio G80 का। वेल अगर आप एक गेमर हैं तो ये सेल फ़ोन आपके लिए बहुत ज़्यादा बेस्ट बनने वाला है। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करिएगा ताकि मेरे डेली बेस पर न्यू वीडियोस का रेगुलर नोटिफिकेशन आपको मिल सके। लेट्स स्टार्ट अवर वीडियो राइट नाउ। राइट फ़ोन को यहाँ पर जी कर लेते हैं अनरैप, और जल्दी से मैं फ़ोन को कर लेता हूँ जी यहाँ पर अनरैप। वेल अगर इस सेल फ़ोन की बात की जाए तो ये स्पेशल गेमर्स के लिए सेल फ़ोन होने वाला है, क्योंकि जो इसमें चिपसेट यूज़ किया गया है वो है MediaTek Helio G80 का। मैंने फ़ोन को कर लिया है जी यहाँ पर अनरैप, और जल्दी से कर लेते हैं जी फ़ोन को यहाँ पर जी अनबॉक्स। अगर इसकी बॉक्स देखा जाए तो बॉक्स पैकिंग देखी जाए तो यहाँ पर हमें सेम यहाँ पर Infinix Hot 8 लाइट की यहाँ पर बॉक्स के जैसा देखने को मिल जाएगा। और इसको जल्दी से कर लेते हैं जी यहाँ पर अनरैप। वेल अगर यहाँ पर देखा जाए तो हमारे पास हमारी मेन डिवाइस आ जाती है जो कि Infinix Note 8i है। अगर इसके डिस्प्ले की बात की जाए तो 6.7 इंचज़ का एक बड़ा डिस्प्ले यहाँ पर हमें देखने को मिल जाएगा। वेल अगर इसकी बैक की बात की जाए तो काफ़ी प्रीमियर लुक हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है। होप सो कि आपको भी पसंद आया होगा। अगर इसके कैमरा क्वालिटी की बात की जाए तो 48 मेगापिक्सल का यहाँ पर हमें मेन कैमरा देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ हमें 2 मेगापिक्सल के 3 कैमरे यहाँ पर हमें देखने को मिल जाएंगे। अगर यहाँ पर देखा जाए तो Infinix की यहाँ पर हमें ब्रांडिंग देखने को मिलती है। वेल अगर इसके कलर की बात की जाए तो काफ़ी डिसेंट यहाँ पर हमें यहाँ पर ब्लैक और ब्लैक शेड यहाँ पर कलर देखने को मिल रहा है। फ़ोन को यहाँ पर जी कर लेते हैं टर्न ऑन, और बाय द वे इसका यहाँ पर हमें साइड माउंट फिंगरप्रिंट देखने को मिल जाएगा। जब तक हमारा फ़ोन हो रहा है जी टर्न ऑन, बॉक्स में देख लेते हैं कि बॉक्स में कौन कौन सी एक्सेसरीज अवेलेबल हैं। अगर यहाँ पर देखा जाए तो एक 10 वाट का फास्ट चार्जिंग अडाप्टर यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और साथ ही साथ अगर यहाँ पर देखा जाए तो USB Type-C की यहाँ पर कनेक्टिविटी देखने को मिल रही है जो कि फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है। वेल अगर यहाँ पर बॉक्स में देख लिया जाए तो एक सिम इजेक्टर टूल, और साथ ही साथ यहाँ पर हमें हैंड फ्री की फैसिलिटी यहाँ पर प्रोवाइड नहीं की गई है। ये Infinix की तरफ से कुछ हमें यहाँ पर पेपर देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पर हमें Infinix की तरफ से एक यहाँ पर स्क्रीन प्रोटेक्शन यहाँ पर देखने को पेपर मिल रहा है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है इस सेल फ़ोन के लिए। और साथ ही साथ अगर यहाँ पर देख लिया जाए तो यहाँ पर हमें एक सिलिकॉन केस देखने को मिलता है। वेल अगर इस सिलिकॉन केस की बात की जाए तो काफ़ी यहाँ पर हमें अच्छी क्वालिटी में सिलिकॉन केस देखने को मिलता है। फ़ोन यहाँ पर हमारा हो चुका है जी टर्न ऑन, और जल्दी से कर लेंगे फ़ोन की सेटिंग। मिलते हैं, टेक अ ब्रेक। राइट फ़ोन को यहाँ पर जी कर लिया है हमने टर्न ऑन, और बाय द वे फ़ोन की यहाँ पर सिम कंडीशन के बारे में देख लेते हैं कि हमें यहाँ पर कैसी सिम कंडीशन देखने को मिलती है। वेल अगर यहाँ पर देखा जाए तो हमारे पास एक 2 नैनो सिम को ये ड्यूल सिम सेल फ़ोन है, और जो कि 2 नैनो सिम को सपोर्ट करता है। और साथ ही साथ एक 256 GB यहाँ पर हमारे पास 512 GB की मेमोरी कार्ड को ये सपोर्ट करता है। वेल फ़ोन के और फीचर्स के बारे में बात की जाए तो सबसे पहले बात करना चाहूँगा इसके फिंगरप्रिंट और फेस अनलॉक के बारे में, जो कि काफ़ी ज़्यादा हमें यहाँ पर फास्ट प्रोवाइड किया गया है। वेल अगर आप एक Infinix यूज़र हैं तो ये सेल फ़ोन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेस्ट होने वाला है। अगर यहाँ पर इसकी फेस अनलॉक की बात की जाए तो फेस अनलॉक भी यहाँ पर हमें काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर फास्ट प्रोवाइड किया गया है। वेल अगर इसमें जो चिपसेट यूज़ किया गया है वो है MediaTek Helio G80 का यहाँ पर चिपसेट यूज़ किया गया है, जो कि स्पेशल गेमर्स के लिए ये सेल फ़ोन बनने वाला है। अगर इस सेल फ़ोन की लॉन्च डेट की बात की जाए तो ये हमारे पास 27 से 28 नवंबर 2020 की यहाँ पर नवंबर के महीने में लॉन्च हो गया था सेल फ़ोन। अगर आप इस सेल फ़ोन को बाय करना चाहते हैं तो लिंक आपको यहाँ पर ऊपर मिल जाएगा, इजीली कांटेक्ट करके बाय कर सकते हैं। फ़ोन के मज़ीद फीचर्स के बारे में बात करते हैं। और साथ ही साथ अगर इसकी डिस्प्ले की बात की जाए तो 6.7 इंचज़ का एक बहुत बड़ा डिस्प्ले के साथ ही हमें सेल फ़ोन देखने को मिल जाता है। और साथ ही साथ जो इसकी स्क्रीन रेजोल्यूशन है वो है 720p बाय 1600 की यहाँ पर हमें स्क्रीन रेजोल्यूशन देखने को मिल रही है। राइट फ़ोन का यहाँ पर जी कैमरा टेस्ट कर लेते हैं। जल्दी से मैं फ़ोन का यहाँ पर कैमरा टेस्ट करता हूँ। वेल अगर इसके 48 मेगापिक्सल का लेंस यहाँ पर देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा डिसेंट यहाँ पर हमें लुक देखने में मिल रही है।
सो अगर यहाँ पर देख लिया जाए तो काफ़ी ज़्यादा डिसेंट यहाँ पर हमें लुक देखने को मिलती है। सो आई होप कि आपको भी पसंद आई होगी। सो यहाँ पर अगर देख लिया जाए तो यहाँ पर एजेस भी काफ़ी ज़्यादा हमें अच्छे देखने को मिलते हैं। वेल अगर इसके फ्रंट कैमरे की बात की जाए तो हमारे पास यहाँ पर फ्रंट कैमरा 8 मेगापिक्सल का देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा डिसेंट लुक यहाँ पर हमें प्रोवाइड कर रहा है। सो ये भी आई होप कि आपको अच्छी लगा होगा यहाँ पर। वेल अगर इसके यहाँ पर हम देख लेते हैं, अगर इसके क्वाड कैमरा सेटअप के, तो ये यहाँ पर काफ़ी यूनिक हमें यहाँ पर क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिल रहा है, जो कि एक बहुत बड़ी फ्लैश लाइट के साथ देखने को मिलता है। जो मेन कैमरा है 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा यहाँ पर हमें देखने को मिल जाता है, और 2 मेगापिक्सल के यहाँ पर हमें 3 लेंस देखने को मिल जाते हैं। पहले अगर इसके डिज़ाइन की बात की जाए तो काफ़ी प्रीमियम लुक हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है, और साथ ही साथ अगर यहाँ पर देखा जाए तो इन्फिनिक्स की हमें यहाँ पर ब्रांडिंग देखने को मिलती है। नीचे की तरफ देखा जाए तो एक टाइप सी की कनेक्टिविटी है, और साथ ही साथ एक माइक है, हैंड्स फ्री जैक 3.5 mm जैक यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है, और साथ ही साथ हमें एक है यहाँ पर स्पीकर की फैसिलिटी देखने को मिल जाती है। सो अगर यहाँ पर इसकी वेरिएंट की बात की जाए तो एंड्रॉयड 10 OX यहाँ पर हमें OXS का वेरिएंट यहाँ पर यूज़ किया गया है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है सेलफोन के लिए। सो अगर यहाँ पर इसकी हम यहाँ पर डिस्प्ले की बात की जाए तो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ यहाँ पर हमें डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। सो अगर आप एक इन्फिनिक्स यूज़र हैं तो ये सेलफोन काफ़ी ज़्यादा आपके लिए यहाँ पर कंपेटिबल प्राइस में यहाँ पर पाकिस्तान में लॉन्च हुआ है। सो आई होप कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, और अगर आप इस सेलफोन को बाय करना चाहते हैं तो लिंक आपको यहाँ पर स्क्रीन पर मेंशन हो जाएगा, इजीली आप इस सेलफोन को बाय कर सकते हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।